अच्छा जी, ये आल्टो और न्यू कल्टस के अंदर जो एक मसला आता है शदीद तरीन के, इसके कैलिपर में जो ये पिनें होती है ना, ये शदीद तरीन खड़कती है। और इसमें ये जो इन्होंने बोर्ड दिया हुआ है पूरा सूरा है, तकरीबन कोई 60-70 हज़ार पे जाके इसकी बस हो जाती है और अभी तक मिलने में नहीं आता। तो जब मिलने में नहीं आया तो साफ ज़ाहिर अब जुगाड़ करना है, जुगाड़ के अलावा कोई हमारे पास आसरा नहीं है। हम पाकिस्तानी जुगाड़ के तो बादशाह हैं। तो हमने जुगाड़ ये किया है कि हमने वैक्यूम वाला पाइप लिया है ब्लैक। ये पाइप जो है ना, आपने इसके ऊपर चढ़ा देना इतना। जब ये इतना चढ़ जाएगा तो बिल्कुल ब्रेक खड़कना बंद हो जाएगी। और अभी हम जो है ना न्यू कल्टस में भी ये लाइन लगवा के और उस पर भी हम ये चढ़ाएंगे, क्योंकि उसमें कोई भी रबड़ है ही नहीं, सिरे से कंपनी ने दी ही नहीं।